यह है काउंटर बेरिंग टूटा हुआ मेन सापट का। सारे बुरादे इसके अंदर रखे हुए हैं, आप ये देख सकते हो। ये वाली इसकी बेरिंग टूटी हुई है। ये बेरिंग टूट गई है। ये देखो, ये बेरिंग टूट गई है। इस वजह से गियर बक्से में आवाज़ आ रही थी घाई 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 की। तो मेन ये है। और ये है बेरिंग, आप देख सकते हो, न्यू बेरिंग। और ये है पुराना, ये प्ले है, इस वजह से आवाज़ कर रही थी। ये है बेरिंग। तो ये एक बेरिंग हमने डाल दिया है। और ये अब रह गया दूसरा क्राउन की बेरिंग में भी हल्की हल्की प्ले थी, इसलिए हमने दोनों बेरिंग इसका डाल रहे हैं। ये तो ये बेरिंग हमने क्राउन बेरिंग भी डाल दिया। तो ये 3 बेरिंग आवाज़ कर रही थी। तो बस इसी चीज़ की कमी थी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।